आज जैसे मैं छत पर आता हूँ मैं लिखाता हूँ अपने साथ कुछ कोतमीर और फिर मैं चला जाता हूँ मास्टरीज के अंदर। मास्टरीज के अंदर जाने के बाद मैं डाल देता हूँ अपने चूड़ा को एक कोतमीर। कोतमीर डालने के बाद कुछ हमारे चूड़ा इस तरह खा रहे थे कोतमीर। फिर मैं देखता हूँ कि इधर हमारे थोड़े चूड़ा हंडी के वास्ते लड़ रहे थे, तो मैं फिर निकल जाता हूँ हंडी लाने के वास्ते। तो फिर हम जाकर पहुँच जाते हैं उधर। फिर थोड़ी बार्गेनिंग करने के बाद इन्हों भी हमको यहाँ से 4 अंडा लेकर फिर हम चलते हैं अपने छत पर। छत पर जाने के बाद मैं ये अंडा को इधर रख देता हूँ। रखने के बाद फिर मैं यहाँ से एक एक हंडी लेकर मैं इनको लग जाता हूँ फोड़ने के वास्ते। कई बोले तो ये सुराग में से जिन्हों अंदर जाती सो फिर ये अंडा फोड़ने के बाद कुछ इस तरह दिख रहे थे। कल इनको बिठाऊंगा मैं। कल वीडियो देखने के लिए फॉलो और सब्सक्राइब कर लेना।